इसी तरह आपकी भरपूर तालियों में तशरीफ़ ला रहे हैं जनाब इरफान मुर्तज़ा साहब। तशरीफ़ लाए हैं कैलिफोर्निया से जनाब इरफान मुर्तज़ा साहब। आपकी इजाजत से कि गुज़िश्ता शब तुम्हारा नाम लब पर आ गया था। बहुत मुख्तसर नज़्म। गुज़िश्ता शब तुम्हारा नाम लब पर आ गया था, अभी तक मेरी आंखें जल रही हैं। एक नज़्म, कुछ चीजें जो नामुमकिन होती हैं कि अगर रंगों की आवाजें सुनाई दे रही होती, अगर रंगों की आवाजें सुनाई दे रही होती, सदाओं की भी तस्वीरें दिखाई दे रही होती। अगर रंगों की आवाजें सुनाई दे रही होती, सदाओं की भी तस्वीरें दिखाई दे रही होती। अगर मैं नूर की किरणों को हाथों में पकड़ सकता, धनक के रंग मैं अपनी हथेली पर भी मल सकता। अगर खुशबू से मैं अल्फाज की सूरत बना सकता, अगर खुशबू से मैं अल्फाज की सूरत बना सकता, अगर जन्नत की मट्टी से तेरी मूरत बना सकता, तो तेरी जात पर लिखना बहुत आसान हो जाता। शुक्रिया। उन्वान है कसूर मेरा है। पहला मिसरा, दूसरा मिसरा सुन के आप डिसाइड कीजिएगा कि कसूर उसका नहीं है, कसूर मेरा है। कसूर उसका नहीं है, कसूर मेरा है कि मैंने उसको मोहब्बत का एक खुदा समझा। हर एक लम्हा फकत उसकी ही इबादत की, बिठा के उसको सिंहासन पे देवता की तरह। हर एक लम्हा फकत उसकी मैंने पूजा की। कसूर उसका नहीं है कि मैंने खुद उसको बना के आग में आतिश परस्त बन बैठा। कसूर उसका नहीं है कि मैंने खुद उसको बना के आग में आतिश परस्त बन बैठा। कसूर उसका नहीं है, कसूर मेरा है कि आज खुद वो मोहब्बत का एक खुदा बनकर, वो मंदिरों में सजा एक देवता बनकर, वो बन के आग जो आतिश कदे में बैठ गई। कसूर उसका नहीं है, कसूर मेरा है कि खुद ही मैंने उसे देवता बनाया था, मोहब्बतों का उसे एक खुदा बनाया था, खुद ही तो उसकी परस्तिश भी कर रहा था मैं। तो आज खुद को बशर किस तरह समझ ले वो। अभी जाहिद खान साहब ने एक फरमाइश की थी। अमूमन मुझसे लोग फरमाइश करते नहीं हैं, खुशी हुई। आपकी इजाज़त से एक नज़्म। उन्वान है पुराने घर के मौसम। यहाँ परदेश में आकर हम अपने देश की बातें कभी तो भूल जाते हैं, कभी हम खुद भुलाते हैं। इन्हीं बातों में, यादों में पुराना घर भी है मेरा। पुराने घर के वो मौसम अभी तक याद आते हैं। कभी बारिश जो होती थी तो अपनी टीन की छत पर कई सुरताल बजते थे। बड़े कमरे के बीचों बीच हम बर्तन भी रखते थे कि उन सुराखों से जिनसे सुबह सूरज चमकता था। कभी बारिश जो होती थी तो पानी भी टपकता था। नए हमसाए की बेटी हमारे घर में आती थी, नए हमसाए की बेटी हमारे घर में आती थी, हमारी बहनों के संग बेसनी रोटी पकाती थी। मजा बारिश का हमको जो पुराने घर में आता था अभी तक याद आता है। अगरचे लू भी चलती थी, फजा भी गर्म होती थी। अगरचे लू भी चलती थी, फजा भी गर्म होती थी, और ऐसा हब्स होता था कि मानो दम निकल जाए। तो ऐसे में हम अपने दोस्त को सत्तू पिलाते थे। अगर हो जेब में पैसे तो फिर कुल्फी भी खाते थे। कभी ऐसा भी होता था कि दस्तरखान बिछता था तो दस्तरखान के कोने पर रखी बाल्टी में आम होते थे। कभी एक दो, कभी दो चार अपने नाम होते थे। गरीबी में जो जीने का मजा था,
अब गरीबी में जो जीने का मजा था अभी तक याद आता है। और खिजा आती थी, मौसम का अजब ही ढंग होता था, हरे पत्तों का पीला खौफ से फिर रंग होता था। जुदा हो जाएंगे वो शाख से यारो किसी भी दिन, के रौंदे जाएंगे पैरों तले यारो किसी भी दिन। इन्हीं सूखे हुए पत्तों में फिर एक फूल खिलता था। इरफान भाई, इन्हीं सूखे हुए पत्तों में फिर एक फूल खिलता था। इन्हीं सूखे हुए पत्तों से वो चुपके से कहता था बहारें फिर भी आएंगी। अब बाहर आती थी, आंगन में हमारे फूल खिलते थे, हरे पत्ते हमारे पेड़ पर कुछ ऐसे हिलते थे कि मौसम के बदल जाने की वो खुशियां मनाते हों, सना सन सन कोई नगमा सुनाते हों। मोहल्ले के जमा लड़के पतंगे भी उड़ाते थे, मोहल्ले के जमा लड़के पतंगे भी उड़ाते थे। कहीं दुमछल्ला उड़ती थी, कहीं गुड्डे लड़ाते थे, और कभी तो जाने बूझे एक मकान की छत पे हम यारों किसी को देखकर अपनी पतंगे भी गिराते थे। यूनुस भाई ने बहुत पतंगे गिराई हैं, इसीलिए जल्द बूढ़ा हो गया। वो सर्दी हो कि गर्मी हो, खिजा आए बहार आए, पुराने घर के वो मौसम अभी तक याद आते हैं। शुक्रिया, आपकी इजाजत हो तो कुछ और। अभी तो बहुत कुछ सुनना है। कामदानी का दुपट्टा। चलिए वो गज़ल मैं आप गज़ल सुना देता हूँ, दुपट्टा कामदानी का। और ये गज़ल मेरे छोटे दोस्त फैज़ान की नज़र, और मैं चाहूँगा कि आप मेरा साथ दें इस रदीफ को दोहराने में, आपको मज़ा भी आएगा कि अभी तक याद आता है दुपट्टा कामदानी का, मुझे अब भी सताता है दुपट्टा कामदानी का। तसव्वुर में अंधेरा हो तो मेरे जहन में आकर अजब महफिल सजाता है दुपट्टा कामदानी का, दुपट्टा कामदानी का। और नजर में, और ये लगता है फलक पर कुछ सितारे रक्स करते हों, ये लगता है फलक पर कुछ सितारे रक्स करते हों। नजर में जब समाता है दुपट्टा कामदानी का, नजर में जब समाता है दुपट्टा कामदानी का। और तुम्हें तो बस, तवज्जो चाहूंगा, तुम्हें तो बस फलक के कुछ सितारे ही जगाते हैं, तुम्हें तो बस फलक के कुछ सितारे ही जगाते हैं, मुझे शब भर जगाता है दुपट्टा कामदानी का। तुम्हें तो बस फलक के कुछ सितारे ही जगाते हैं, मुझे शब भर जगाता है दुपट्टा कामदानी का। और कभी जब मुझसे झुककर तुम कोई भी बात कहती थी, कभी जब मुझसे झुककर तुम कोई भी बात कहती थी, बहुत पागल बनाता है। कभी जब मुझसे झुककर तुम कोई भी बात कहती हो, बहुत पागल बनाता है दुपट्टा कामदानी का। और किसी ने ये बताया है कि मुझको सोचकर अक्सर, मैं तवज्जो चाहूँगा आपसे, कि किसी ने ये बताया है कि मुझको सोचकर अक्सर बहुत आंसू बहाता है दुपट्टा कामदानी का।